ब्रेक्स में से स्क्विकिंग नॉइज को किस तरह से सही किया जा सकता है। गाड़ी की जो है वो ब्रेक सर्विस करवाएं। दौरान ब्रेक सर्विस आपको इस चीज का पता चल जाएगा कि जो ब्रेक पैड हैं उनकी क्या कंडीशन है, उनकी लाइफ कितनी है। अगर तो ब्रेक पैड 20% से नीचे हैं तो उसको तब्दील करवा लेना जो है वो बेहतर होता है। इसके अलावा जो गाड़ी के रूटर होते हैं, तवे होते हैं, इनको चेक करें कि इसके ऊपर जो है वो अनइवन सरफेस तो नहीं इसकी बनी हुई। अगर तो अनइवन सरफेस बनी हुई है तो इसको टूल लगवा लें ताकि जो नया ब्रेक पैड है वो इसके ऊपर अपनी जगह को प्रॉपर्ली बना ले। क्योंकि अगर नया ब्रेक पैड लगाएंगे और टूल नहीं लगाएंगे और टूल लगाने की जरूरत होगी तो वो ब्रेक पैड उसके ऊपर आपके जो जो पैडल होता है उसके ऊपर वाइब्रेशन आ जाएगी, जो कि कुछ अर्से के बाद ब्रेक पैड जो होता है वो अपनी जगह प्रॉपर्ली बना लेता है। शुरू में ब्रेक की एफिशिएंसी को प्रॉपर करने के लिए आपको इसके ऊपर टूल लगवाना पड़ता है, जो कि रूटर को टूल लगवाने के बाद बिल्कुल ये ठीक हो जाता है। इस तरह से किसी किस्म की स्क्वीकिंग नॉइज जो है वो नहीं होती। इसके अलावा गाड़ी की जब ब्रेक सर्विस करवाते हैं तो प्रॉपरली जो ग्रीस होती है, हाई टेम्परेचर ग्रीस होती है, इसको यूज करवाएं। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।